ये आदमी बच्चों के खेलने के लिए कितना मस्त घर बना रहा है। पहले तो ये सीमेंट से एक प्लेटफॉर्म तैयार करता है, फिर छोटी छोटी ईंटों से घर की दीवारें बनाता है। उसके बाद घर की छत भरता है और छत पर जाने के लिए सीढ़ियां भी बनाता है। फिर छत के ऊपर एक और छोटा कमरा तैयार करता है। उस कमरे की छत भरने के बाद पूरे घर की सफाई करता है। फिर उसका प्लास्टर करता है और उस पर सुंदर पेंट लगा देता है। तैयार है हमारा शानदार मिनी हाउस बच्चों के खेलने के लिए।